Hello everyone, welcome to Primary Learning with Kusum. Today we are going to discuss muscle system. ओके हम जॉइंट भी रीड आउट कर चुके हैं. जॉइंट से पहले हमने स्केलेटन सिस्टम भी रीड आउट कर लिया है. आज हम कर रहे हैं मस्कुलर सिस्टम, मतलब हमारी मांसपेशियों के बारे में पढ़ेंगे. ठीक है. नेटवर्क के इशू की वजह से क्लास बार बार डिस्कनेक्ट हो रही थी. जिस भी बच्चे को कोई प्रॉब्लम हो जाती है, बीच में आवाज नहीं आती है या कुछ भी, तो वो यहाँ से क्लियर कर ले अपनी चीजें. ओके, देखिए. द ह्यूमन बॉडी कंटेन मोर देन 650 इंडिविजुअल मसल्स. ह्यूमन बॉडी में कितनी मसल्स होते हैं? 650. मोर देन मतलब इससे ज्यादा भी हो सकते हैं. इंडिविजुअल अलग अलग इतनी मसल्स होती हैं. दीज आर अटैच टू द स्केलेटन विच प्रोवाइड द पुलिंग पावर ऑफ फॉर द बॉडी टू मूव अराउंड. और ये सारी मसल्स किसके साथ कनेक्टेड होती हैं? ये सारी मसल्स हमारे स्केलेटन सिस्टम, हमारा जो हड्डियों का ढांचा होता है ना, हमारे पूरी बॉडी, उसके साथ कनेक्टेड होती हैं. और ये पुलिंग पावर मतलब हमें पावर देती है किस चीज के लिए? बॉडी टू मूव अराउंड. हमारी बॉडी को इधर उधर मूवमेंट करने के लिए ये हमारी हेल्प करती है. द मेन फंक्शन ऑफ द मस्कुलर सिस्टम इज टू प्रोवाइड मूवमेंट टू द बॉडी. मेन फंक्शन मतलब सबसे इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है मस्कुलर सिस्टम का? अपनी बॉडी को, हमारी बॉडी को मूवमेंट प्रोवाइड करना. मूवमेंट मतलब इधर से उधर हम जो बैंड हो जाते हैं, झुक जाते हैं, बैठ जाते हैं, इस तरह की जो हरकतें होती हैं, उन सबको कौन प्रोवाइड करता है? हमारा मस्कुलर सिस्टम. ये हेल्प करता है. सबसे मेन फंक्शन ही यही होता है. ठीक है. द मस्कुलर सिस्टम कंसिस्ट ऑफ द 3 डिफरेंट टाइप ऑफ मसल्स टिश्यू. कितने मतलब कंसिस्ट, हमारी बॉडी क्या करती है? हमारी बॉडी के अंदर 3 अलग अलग टाइप के मसल्स टिश्यू होते हैं. कौन कौन से होते हैं? देखो, फर्स्ट होता है स्केलेटन, सेकंड होता है कार्डियक, थर्ड होता है स्मूथ. स्केलेटन तो हमारा क्या हो गया? हड्डियों का ढांचा. कार्डियक क्या होता है? कनेक्टेड विद द हार्ट, जो हार्ट संबंधी होती है, दिल से संबंधित होती है, हृदय से. एंड स्मूथ. ओके, देखिए, ईच ऑफ दीज डिफरेंट टाइप ऑफ टिश्यूज हैज एबिलिटी टू कॉन्ट्रैक्ट विच देम अलाउ द बॉडी टू फंक्शन एंड मूव. और ये सारी तीनों मतलब ये तीनों चीजें मिलके ही क्या करती हैं? हमारी बॉडी के साथ कनेक्टेड होती है. और एबिलिटी मतलब हमारी बॉडी को योग्य बनाती है किस चीज के लिए? अलाउ द बॉडी फंक्शन एंड मूवमेंट. मतलब हमारी बॉडी को अलाउ करती है, हमारी बॉडी को एबल बनाती है, योग्य बनाती है किस चीज के लिए? फंक्शन करने के लिए और इधर से उधर मूवमेंट करने के लिए. ठीक है. ऑल दीज मसल्स कैन बी कैटेगराइज एज वॉलेंटरी एंड इनवॉलेंटरी मसल्स. वॉलेंटरी मसल्स कौन सी होती है? मतलब जिसको हिंदी में स्वैच्छिक बोला जाता है. इनवॉलेंटरी को हिंदी में अनैच्छिक बोला जाता है. मतलब स्वैच्छिक जो हमारी इच्छा से हो और अनैच्छिक जो हमारी बिना इच्छा के भी वो काम होता रहे. ठीक है. These muscles in which we can control the movement by the ourselves are called voluntary muscles. मतलब जिन मूवमेंट्स को, जिन मसल्स को हम अपनी इच्छा के अनुसार कंट्रोल कर सकते हैं, उन्हें बोला जाता है वॉलेंटियर. एंड द वन कैन नॉट कंट्रोल बाय द इनवॉलेंटरी मसल. और जिनको हम कंट्रोल नहीं कर पाते, उन्हें क्या बोला जाता है? इनवॉलेंटरी मसल्स. मतलब जो हमारी इच्छा से काम करे वो तो होती है वॉलेंटियर, जो हमारी इच्छा के बिना भी काम करती रही उन्हें बोला जाता है इनवॉलेंटियर. जैसे हमारा हार्ट है, हमारा हार्ट कंटिन्यू पंपिंग करता रहता है ना, हम चाहे भी तो उसको नहीं रोक पाते. वो क्या है? हमारी इच्छा से काम नहीं करता. वो क्या है? इनवॉलेंटियर. ओके. अब देखो, हमने 3 टाइप ऑफ मसल्स टिश्यू पढ़े थे ना. फर्स्ट क्या है? स्केलेटन मसल्स. दीज आर वॉलेंटियर. जो स्केलेटन हमारी हड्डियों की, जो हमारे ढांचे की मांसपेशियां हैं, वॉलेंटियर, वो हमारी स्वेच्छा से काम करती है, मतलब हमारी इच्छा से काम करती हैं. और ये कहाँ पाई जाती है? फाउंड इन स्केलेटन. देयर कॉन्ट्रैक्शन सर्वे द मूव वेरियस बोन एंड कैटरलाइज ऑफ द स्केलेटन. मतलब जो हमारी मूवमेंट्स होती है ना, हाथ की मूवमेंट्स, पैर की मूवमेंट, जो भी हम अपनी बॉडी को बेंड करते हैं, वो हम अपनी मर्जी से करते हैं ना, तो वो हमारी वॉलेंट्री मसल्स में काउंट की जाती है. ओके. और जो हमारी वेरियस बोन यहाँ भी बोल दिया जाता है, जिनको अस्थियां भी पाई जाती है और उपस्थियां भी पाई जाती है, ये सभी हमारे अकॉर्डिंग काम करती हैं. उसके बाद क्या आता है? कार्डियक मसल्स. कार्डियक मसल्स कौन सी होती है? जो हमारे हृदय से कनेक्टेड होती है, हमारे हार्ट से कनेक्टेड होती है. दीज मसल कंपोज द हार्ट. मतलब कहाँ पे पाई जाती है? हार्ट में. दीज आर इनवॉलेंटरी मसल. अब हमारा हार्ट अपने आप पंपिंग करता है, हमारे कहने पर पंपिंग नहीं करता. अब हमारा हार्ट है जो अपने आप पंपिंग करता है, हमारे कहने पर पंपिंग नहीं करता, तो उसे क्या बोला जाता है? कार्डियक मसल्स. दीज आर कंट्रोल बाय द ब्रेन एंड इटसेल्फ. जो किससे कंट्रोल की जाती है? हमारे दिमाग के द्वारा कंट्रोल की जाती है.
ठीक है, और इट सेल्फ खुद से और हमारा माइंड दोनों उनको कंट्रोल करता है। तीसरी कौन सी थी? स्मूथ मसल्स, दीज आर ऑल्सो इनवॉलेंट्री मसल्स, ये भी वही मसल्स हैं जो हमारी इच्छा के बिना कार्य करती हैं। फाउंड इन द स्किन, कहाँ पाई जाती है? हमारी त्वचा में। इंटरनल ऑर्गन, हमारी बॉडी के अंदर वाले पार्ट्स में। रिप्रोडक्टिव सिस्टम, हमारे रिप्रोडक्टिव जिससे संतान उत्पन्न करने वाला जो हमारा सिस्टम होता है उसमें पाई जाती है। मेजर ब्लड वेसल्स, जो हमारी ब्लड की वेसल्स होती है, मांसपेशियां होती है, उनमें पाई जाती है। और एक्सोटरी सिस्टम, जो हमारा एक्सोटरी सिस्टम होता है उसमें पाई जाती है। मतलब 3 टाइप ऑफ के टिश्यूज थे। फर्स्ट कौन सा था? स्केलेटन। सेकंड कौन सा था? कार्डियक। और थर्ड कौन सा था? स्मूथ। ठीक है, जिनमें से स्केलेटन अपनी इच्छा से काम करता है, वो वॉलेंट्री है, और कार्डियक और स्मूथ इनवॉलेंट्री में काउंट किया जाता है। ठीक है, ओके, आज के लिए हम इतना ही करेंगे, बाकी हम अगली क्लास में रीड आउट करेंगे। ओके, थैंक यू एवरीवन।